मलेशिया से बात कर रहे, क्या समस्या है आपकी, कहाँ क्या करते हैं आप, बताइए जल्दी से। हेलो जी, मुझे सांस लेने में हाँ, बहुत प्रॉब्लम होती है। सांस लेने में बहुत प्रॉब्लम हो रही है। जी जी, अभी भी बहुत अभी हो हो रही रही है? है जी अभी भी हो रही है, काफी लंबे समय टाइम हो गया, लेकिन ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती। सीने पे हाथ रखिए अपना, सीने पे हाथ लगाइए, जी छाती पर हाथ रखो, जी सीने जी पर, सीने पर, सिर पर नहीं, सीना सीना। आंखें बंद करो, जी जी नेम ऑफ जीसस। आंखें बंद करो, नेम ऑफ जीसस। बाहर आओ, बाहर आओ, निकल बाहर, फायर, निकल बाहर, फायर, बाहर, निकलो बाहर। हर एक दुष्ट आत्मा बाहर आओ, हर एक दुष्ट आत्मा बाहर आए, इन द नेम ऑफ जीसस। बाहर आओ, जल्दी से बाहर आओ। इस भाई के सीने में बैठी हुई हर एक गंदी आत्मा बाहर आए। सीने में आग लगे, आग, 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 फायर नेम ऑफ जीसस, फायर नेम ऑफ जीसस। सीने में बैठी हुई हर एक गंदी आत्मा सीने से बाहर आओ। शैतान के सारे बंधन सीने से टूट जाए, शैतान के सारे बंधन सीने से टूटे। सीने में बैठी हर एक बीमारी की आत्मा फायर, निकल बाहर। प्रभु तेरे वचन में सामर्थ और अधिकार है। प्रभु तूने मुझे सांप और बिच्छू को रोंदने का, शत्रु की सारी समर्थ अधिकार दिया है। मैं आज्ञा देता हूं इसी वक्त प्रभु इसके लंग्स को पकड़कर बैठी हुई गंदी आत्मा यीशु के नाम से निकले बाहर। मैं हर एक सांसों की समस्या को तोड़ता हूं, तेरी लाइफ को, तेरे जीवन को, तेरी सांसों को फूंकता हूं। रिसीव कर, ब्रेथ ऑफ गॉड। सांसें अच्छे से चलने लगे, नॉर्मल हो जाओ, हील हो जाओ, बी हील इन जीसस माइटी नेम। चंगाई की घोषणा करता हूं यीशु मसीह के नाम से, आमीन। आंखें खोलिए, जोर से जी सांस लीजिए। क्या लग रहा है? जी, थोड़ा बेटर है पहले से। पहले से थोड़ा ही बेटर है। कहां दर्द हो रहा है? खड़े हो जाओ, मतलब थोड़ा घूम फिर कर आओ, थोड़ा घूमो फिरो, चलना शुरू करो। बैठने समझ में नहीं आएगा, चलो चलो, चलना फिरना शुरू करो जरा, चल फिर कर पता चलेगा सांस आ रही कि नहीं आ रही है। ले ब्रोंदा नामा मामा माला ब्राना नामा साकला ब्रांडे ने में सिखे लो थुरो थोनो मांडले ले ब्रूसी हे थे केने men ढेले ब्रूसी हे ने में केथे ने men ढेले ब्रूसी केने men ढेले ब्रिक्रो मुंदुल ब्रु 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 ब्रु। सांस लेते रहो भैया, सांस लेते रहो, फुलाओ सांस को, फुलाओ, थोड़ी सी सांस लो, फेफड़ों को काम करने दो। पिता मेरी प्रार्थना है ये वाक करे और हील हो जाए। बी हील नेम ऑफ जीसस, बी हील नेम ऑफ जीसस। लंग्स बी हील नेम ऑफ जीसस, थ्रोट बी हील नेम ऑफ जीसस, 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 बी हील, बी हील, बी हील, बी हील नेम ऑफ जीसस। खड़े हो जाओ, कैसा लग रहा है बताओ आप? जी अभी अच्छा लग रहा है। कोई तकलीफ? अभी नहीं तकलीफ है अभी। सब लोग जोर से तारीफ करें। कितने साल से समस्या थी आपको? ये तकरीबन 3-4 साल पहले। सब लोग ध्यान से सुनिए। भाई रोबिन नाम है आपका? जी हाँ रोबिन। भाई रोबिन मलेशिया से बात कर रहे हैं। 3 से 4 सालों से इनको सांस लेने में समस्या थी, लेकिन अभी आपने देखा प्रार्थना के दौरान प्रभु यीशु मसीह ने इस भाई को बिल्कुल चंगा कर दिया है। भाई बिल्कुल खुदा में बने रहे, वही सांस और जीवन देने वाला परमेश्वर है, आप चंगे हैं। बोलो प्रभु यीशु मसीह आपका धन्यवाद हो। प्रभु यीशु मसीह आपका धन्यवाद हो।